हेलो रागिनी जी, कोई आपको दिल से याद किया है। आपकी फ़ोन की रिंग बज रही है। मिस रागिनी, कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। रागिनी जी, आपके चाहने वाले का कॉल आया है। आप किस काम में व्यस्त हैं रागिनी जी? कोई आपसे अर्जेंट बात करना चाहते हैं। कृपया जल्दी से कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। हेलो जी, प्लीज पिक अप द कॉल।